नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लाए हैं फ्लैश ड्रम। तो आइए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। जैसे कि आप देख रहे हैं, इसके साथ हमें मिलती है 2 स्टिक्स और इस फ्लैश ड्रम में डलती है 3 बैटरीज। तो आइए करते हैं इसको ऑन और सुनते हैं इसका साउंड। इस बटन से हम इसका वॉल्यूम अप और डाउन कर सकते हैं और यहाँ से हम इसके अलग अलग साउंड को सुन सकते हैं। तो है ना ये मजेदार? तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें।